बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपको मावा या खोया घर में होममेड खोया बनाना सिखाऊंगी। जस्ट विद 2 इंग्रेडिएंट्स। हमने नीडो ले लिया है, फुल क्रीम नीडो ले लिया है 1 कप, और ये टेट्रा पैक हमने ले लिया क्रीम, डेयरी क्रीम है, ठीक है। 1 कप अगर हमारा ड्राई मिल्क है तो हम इसमें तकरीबन हाफ ऑफ दिस पैकेट हम इसको ऐड कर देंगे। उसको हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। हमने इन दोनों को मिक्सअप कर लेना है, इंग्रेडिएंट्स को। उनको थोड़ा सा कम में ग्रेवी करना है, मावा। देखें कंसिस्टेंसी, देखें थिकनेस, देखें। अब हमें जस्ट ये करना है कि हम माइक्रोवेव में इसको 1 मिनट के लिए बोल को चला देंगे। वी हैव टू रिपीट दिस प्रोसेस 3 टाइम। 1 मिनट हमने चला दिया, देखें ये हमें निकालना है। अब हम इसको चलाएंगे चम्मच से, एंड अगेन हम इसको माइक्रोवेव में रखते हैं 1 मिनट के लिए। देखिए भी ऐसा ऐसा इसका आप देखें, इसका टेक्सचर चेंज होता जा रहा है। इसको हम मिक्सअप करेंगे। अगेन वी विल पुट इट इन माइक्रोवेव 1 मिनट। देखिए मैंने रख दिया। And now look at the texture, it's changing every time. अब हम इसको फिर से चलाएंगे अच्छी तरह से, कॉर्नर्स भी और सारे में से अच्छी तरह से ऊपर नीचे करेंगे, हिलाएंगे, इसको चलाएंगे। एंड अगेन हम इसको 1 मिनट के लिए फिर माइक्रोवेव कर देंगे। टेक्सचर हमारा आता जा रहा है। स्टिल अभी इसमें है थोड़ी सी कमी। अभी हमने इसको फिर से चलाना है अच्छी तरह से, और अब हम इसको अराउंड 30 सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव में रख देंगे। सी हमारा खोया मावा, आप इसको कहें, बिल्कुल रेडी है। ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। आप इसको इस तरह से माइक्रोवेव में ट्राई करें, वेरी इजी टू मेक। नेक्स्ट टाइम मैं आपको फ्रेश मिल्क से भी खोया बनाना सिखाऊंगी। डू ट्राई दिस रेसिपी, स्टे ट्यून्ड एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।